लिए देखा जाए तो इस समय गलती आपकी है। क्या कहा तुमने अभी? सॉरी सॉरी, जबान फिसल गई। खैर अब तो मैं स्पेस में आ गया। जबकि मैं नहीं चाहता था कि तुम यहाँ आओ। देखो बच्चे, ये कोई स्कूल की पिकनिक या सैर सपाटा नहीं है, वन वे टिकट है। समझ रहे हो तुम? तुम्हें सोच समझ के आना चाहिए। सोच समझ कर ही आया हूं। बस अच्छी मत तरह करो, सोच सोचते समझते तो नहीं। अगर शहर ही नहीं बचेगा तो शहर बचाने वाला स्पाइडरमैन किसका होगा? जानता हूँ फिल्मी डायलॉग है, पर आप समझ गए मैं क्या कह रहा हूँ।